मेरा आज कम से कम ए फोर नाइनटी एट संशोधन कर दे मैं खुद जा रहा हूँ गाड़ी की किस तक है मेरी गाड़ी है बहुत प्यार से लिया था मेरा छोटा सा बच्चा है मैं कितना सपने देखा था क्यों क्यों लड़के गलत क्यों कैसे हो गए लड़के गलत कैसे हो गए यार जो कर रहा है उसको सजा दो जो गलत करे उसको सजा दो एक घर की बेटी को लाखों करो सुख दे रहा है उसको संपत्ति सब कुछ दे रहा है अपने उसका नाम दे रहा है मैं छोटा सा उम्र से इतना सह रहा हूँ खैर हमारे मम्मी पापा भी मेरे भाई को एक्सेप्ट नहीं करते थे क्योंकि वो चार बेरी मुझे थाने पे भेज दिए मेरी भाई मुझे चार बेरी थाने पे मरवाई मेरे नाम एक साथ क्या हूँ मुकदमा करवाई लोता थाना रोनिया थाना मरवाड़ी थाना दो बार लोता थाना है एक बार मरवाड़ी था दो बार मरवाड़ी थाना है एक बार रोहनिया थाना है उस उसके बावजूद मैं उसको रखा और मैं जीना चाहता था मैं ना मैं चाहता था कि मेरी वाइफ आए मुझे प्यार हाथ दबाए मुझे खुश रखे मुझे हर समय टेंशन में रखते थे खैर सबका उधारी वाला का अलग फ़ोन मेरे मालिक हैं अलग से फोन कर रहे हैं कब आओगे कब आओगे मैं जॉब कर रहा हूँ तो मालिक तो फोन करेंगे वाराणसी ग्रामीण घटना है लोटुंबिकवाद तो गैर समझ अनि सामाजिक दर्द को नमूने मानसिक तान मार लेची मायती समूह अलिया हैं हात तरुण अनेक दिवसापसुन बाइको सोबत मार ले मुलापासन दूर रहने का वेदने मु त्रस्त तो अच्छा संगित है गाड़ी लोन के लिया था ये भी है मेरा छोटा सा बच्चा है उसके बिना जी नहीं पाता हूँ मैं खैर मेरी तो आज जिंदगी के लास्ट है क्यों मैं चाहता हूँ कि ये बीजेपी का जो सरकार है क्यों सिर्फ लड़कियों के लिए शोषण होती है 2014 के बाद से लड़का शोषण होने लग गए लड़कियों के साथ गलत होता था कानून हिसाब से होना चाहिए लड़कों के लिए होना चाहिए लेकिन उसके बाद से मेरा शोषण होने लगा लड़कों का शोषण होने लगा मेरी बाइप खुल के बोल रही है कि मुझे सपोर्ट कर रहा है सिंह डेंजर मैं उससे बात करूंगी मैं लड़का हूँ ना मैं लड़कों के बारे में जानता हूँ अच्छे से जानता हूँ उसको सपोर्ट नहीं उसको ओयो तक तो ले जाएगा मैं अपने जीते जी उसको ओयो नहीं देख सकता ना इसलिए मैं आगे जो मैं बोल रहा हूँ अभी प्रजेंट टाइम में मैं पिया नहीं हूँ और आ, मैं पीऊंगा कम से कम एक खम्मा क्योंकि मुझे, मुझे इच्छा एक परसेंट नहीं है बस मेरी रिक्वेस्ट है मेरी वाइफ को कोई सजा ना मिले लेकिन कम से कम उसको एक चीज मिले कम से कम कदर तो कर लेती मैं उसको सजा नहीं दिलवाऊंगा कम से कम कदर कर लेती तरुणाच्या म्हणण्यानुसार त्याची बायको काही बाहेरच्या व्यक्ति सोबत अनैतिक संबंध असल्याने घरात वाद निर्माण झाला त्यातून दोघांमध्ये गंभीर आरोप प्रत्यारोप झाले तरुणाने सांगितलं की या आधीही त्यांच्यावर विविध कलमातून प्रकरण नोंदवण्यात आली असून तो सतत ठाणे कोर्टाच्या चक्रा मारत आहे तरुणाचं आर्थिक चित्रही तितकंच तणावाचं आहे गाडीच्या हप्त्यापासून ते किराणा आणि दुधाच्या थकबाकीपर्यंत अनेक कर्ज डोक्यावर आहेत त्यात नोकरीतील दडपण मालकांचे वारंवार फोन आणि घरातील वाद या सगळ्यांमुळे परिस्थिती अधिकच खराब झाल्याचं त्यानं सांगितलं आहे यातील सर्वात भावनिक बाब म्हणजे त्याचा मुलगा ज्याला भेटण्यासाठी तरुण गेला आणि त्याच्यासाठी काही पैसेही घेऊन गेला असं त्यानं सांगितलं आहे मुलगा दिसला की मनाला शांतता मिळते असं तो म्हणतो बायकोच्या कुटुंब यांनी दोघांमधील संवाद बंद करण्याचा सल्ला दिल्यामुळे नातं अधिकच ताणलं गेल्याचं समजत आहे नातं टिकवण्यासाठी संवाद आवश्यक असतो नंबर ब्लॉक करून सुटत नाही असा तरुणाचा दावा आहे तसंच चारशे अठ्ठ्याण्णव ए सारख्या प्रकरणामध्ये पुरुषांनाही न्याय मिळायला हवे अशी त्याची भूमिका असून त्यानं कायद्याच्या दुरुपयोगाबद्दल का प्रश्न उपस्थित केले आहे एकंदरीत कौटुंबिक मतभेद आर्थिक संकट आणि गैरसमज यांच्या तानातून या तरुणाने आत्महत्या केली आहे व्हिडिओ आवडला असेल तर लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करा भेटूया पुढच्या व्हिडिओमध्ये